morning, children. A very good morning from schools. Good morning, children. Thank you, Umaji. Thank you, Mr. Chakravarti. Thank you for this tremendous participation that we see from your school. My felicitations to all the staff and members who help, joining and attending these sessions arranged so well by schools. We are indeed very grateful to them. Such a pleasure to have you all here. Namaste to all of you on this beautiful Sunday morning. Schools is an EdTech startup which is recognized by the Government of India. It helps schools, training institute, and trainers meet genuinely interested parents. Schools help parents in searching and exploring and comparing multiple institutes, scheduling appointments with the schools, and it is actively encouraging learning and knowledge through development with blogs, webinars, and events. Such like you all attend every Sunday, where you get to meet artists and people from all verticals. Many leaders from the world of sports have joined us here. Continue to make this a huge, huge movement so that every Sunday we know that you come on to schools and you get to meet a lot of people who can guide you basically in your career choices. Our panelists have had a great opportunity to connect with our parent community also. And today our very eminent guest, main swagat karna chahungi Om Katare ji ka. Namaste and welcome, Om ji. He's a stalwart, a director, actor and a playwright. He's been running Yatri Theatre for the last 43 years. And his life has been a dedication to Hindi theatre through which he has been successful in establishing the popularity of theatre in India. Having rejected many opportunities of fame and wealth through numerous offers in film and television, till date, he continues to grow in theatre, giving opportunities to students like you. And he comes from a small town called Datia, located in Madhya Pradesh, and his climb to success has been entirely his own climb. He graduated from Filmalaya in Mumbai, Maharashtra with flying colours and has never looked back ever since. He established Yatri in 1979, and we'd like to show you a little clipping of his life. आओ हम सब मिलकर ये शपथ लें कि सिर्फ प्यार की खुशबू चारों तरफ फैलाएंगे, हमारे पूर्वजों ने जो सहा है, जो झेला है, उसे भूल जाएंगे। माना माना कि हमारे पूर्वजों के साथ बहुत जुल्म, बहुत अन्याय हुआ है, लेकिन नई पीढ़ी को क्या हम सिर्फ नफरत देकर जाएंगे? सीख लो उनसे जो हमें मानवता का पाठ पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ना कि सीख लो उनसे जो एक गुनाह तो हुआ है मुझसे, कुछ गुंडे एक 15 साल की मासूम बच्ची को खुलेआम छेड़ रहे थे। सब खड़े देख रहे थे, चुप थे, मैं भी चुप था। एक गुनाह तो हुआ है मुझसे, हालांकि मैंने चिल्लाने की कोशिश की लेकिन मेरे गले से आवाज निकली नहीं। मैं शायद डर गया था कि कहीं मैंने उस मासूम बच्ची को बचाने की कोशिश की तो ये गुंडे मुझे जान से न मार डाले। एक गुनाह तो हुआ है मुझसे, उस मासूम बच्ची की चीखें बहुत तेज हो गई थी और मैं कुछ कर ना सका। शायद मेरे अंदर का आदमी मर गया था। ब्यूटीफुल, आई थिंक यस यस, ऐसा गुनाह तो हम सभी करते हैं। कई बार हमारे सामने छोटे छोटे किस्से वाकये आते हैं जहाँ हम देख के भी नहीं देखते हैं, चाहे वो आपके घर में मेड काम कर रही हो या कोई माली काम कर रहा हो या किसी गार्ड के साथ कोई बदतमीजी कर रहा हो, हम देख के भी अनदेखा करते हैं, हम बोलते नहीं है। ये गुनाह हम सभी करते हैं और मैं चाहती हूँ कि जो बच्चे हमें आज देख रहे हैं वो कुछ सीखे यहाँ से। आवाज उठानी बहुत जरूरी है। There is a very slim line, children, between right and wrong. You must raise your voices for the truth. तो ओम कटारे जी, बहुत स्वागत है आपका। पहले मैं चाहूंगी कि आप हमें सभी को बताएं, क्योंकि you've been in this line for 43 years. आप हमें ये बताएं कि थिएटर क्या होता है, उसे कैसे डिफाइन करते हैं, कैसे परिभाषित करते हैं आप अपनी भाषा में। थिएटर मेरे ख्याल से एक तो हर आदमी के अंदर कहीं ना कहीं थिएटर है, क्योंकि बचपन से हम लोग घरों में
एक दूसरे की नकलें उतारते हैं, एक दूसरे के सामने कुछ ना कुछ करते रहते हैं। तो कहीं ना कहीं थिएटर या अभिनय हर किसी के अंदर है। कुछ लोग इसको अपना आगे बढ़ाने का माध्यम बनाते हैं, भविष्य बनाना चाहते हैं। तो ये सबसे बड़ी चीज ये है कि थिएटर या अभिनय को अपने जीवन का मेन मुद्दा बनाना ये बड़े होश का काम है, ये जोश का काम नहीं। क्योंकि जोश में आके आप ज्वाइन कर ये समझे कि यहाँ कितना संघर्ष है, क्या व्यवस्थाएं, क्या मैं उसमें अपने आप मतलब एडजस्ट करूंगा कि नहीं। तो अक्सर मेरा जो प्रैक्टिस है, मैं देखता हूँ कि 30% लोग होश में थे, कि किसी ने बोल दिया कि जाओ थिएटर करो, सीखो कुछ, थोड़े आते हैं। तो मेरा मतलब जो भी थिएटर करना चाहते हैं, ये कॉन्शियस डिसीजन होना चाहिए। और उसके पहले ज्वाइन करने से पहले एक बेसिक जो थिएटर की रिक्वायरमेंट है उन पर काम करके थिएटर ज्वाइन करने की कोशिश। इसके बहुत बच्चों के और बहुत से वर्कशॉप होते हैं, ये निर्णय जो है कौन जाए और इसमें बच्चा भटके नहीं। अक्सर बच्चों को बोलते हैं तो वर्कशॉप या विंटर टाइम में, उसके बाद वो समझ में नहीं आता उनको कि इनकम्प्लीट सा उन्होंने किया है। तो स्टडी करते करते अगर आप थिएटर वर्कशॉप करना चाहते हैं तो उसकी रेगुलरिटी बहुत जरूरी है, मुझे ऐसा लगता है। टुकड़ों नहीं ज्वाइन किया जाए। जी बोले जी, मैं जानना चाह रही थी कि एक बच्चा थिएटर से कब वाकिफ होता है, क्या वो राइट एज होती है? कई बार बच्चे ऐसे भारत में हैं जिन्हें अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती शुरू में थिएटर सीखने की, तो उनके स्कूल में जो भी मंच मिलता है वो उसी पे भाग लेते हैं, दे टेक पार्ट इन दैट सेम एरिया और प्लेटफॉर्म व्हिच द स्कूल गिव्स। आई थिंक स्कूल्स आर आल्सो डूइंग नुक्कड़ नाटक दीस डेज, सो दे गेट अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज, राइट? बट हाउ डज अ चाइल्ड नो दैट दिस इज माय कॉलिंग, आई नीड टू डू दिस फुल टाइम, कैन दे गेट अ फुल जॉब आउट ऑफ? नो, देखिए अभी बहुत सारे स्टेट्स में को एजुकेशन का हिस्सा बना दिया गया, आई थिंक पूरे देश में। तो अगर आप उसमें पढ़ाई करना चाहें, ग्रेजुएशन करना चाहें, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहें, बहुत सारे गवर्नमेंट भोपाल में है, चंडीगढ़ में है, कलकत्ता में है, दिल्ली में है, आप इसको इसमें पढ़ाई कर सकते हैं। उसकी शुरुआत आपको अपने स्कूल से ही कर देनी पड़ेगी, उसकी तैयारी आप करते करते फिर जो कंपटीशन है, एडमिशन की रिक्वायरमेंट है, उसको आप फुलफिल करते हैं और अगर ग्रेजुएट हो जाते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट थिएटर में हो जाते हैं और फिर अगर थिएटर में काम करना शुरू करते हैं, तो तब तक आपके पास न जाने कितने सारे राइटर्स, न कितने सारे प्लेज आप कर चुके होते हैं। तो उस प्रोफेशन को आप अच्छे से समझते हैं बिफोर यू ज्वाइनिंग। अक्सर क्या रहा है कि लोग ग्रेजुएशन के बाद, एमबीए करने के बाद या इंजीनियरिंग करने के बाद डिसाइड करते हैं कि मुझे थिएटर में जाना है, फिल्म में जाना है, टेलीविजन पे जाना है, तब तक लर्निंग जो है लेट हो चुकी होगी, क्योंकि उनको फिर से 4 साल समझने में लग जाए। तो अगर अगर कॉन्शियसली माँ बाप भी डिसाइड करते हैं कि मेरे बच्चे में ये गुण है, तो ये गुण खोजना, फोर्स नहीं कर, अगर गुण है तो उसको कैसे पॉलिश किया जाए, कैसे आगे बढ़ाया जाए, उसके बाद वो सर्च करें कि कहाँ पॉसिबल होंगी विद इन देयर एरिया जहाँ बच्चे थिएटर को सीख। उसके बाद हायर एजुकेशन के लिए बहुत सारी चीजें, बहुत सारी जगह है, अब इंडिया में बहुत सारी जगह है, वहां वो ज्वाइन करेंगे। एटलीस्ट गवर्नमेंट की डिग्री होने से फायदा ये है, कभी सपोज कीजिए कि उसने एक्टिंग में गवर्नमेंट डिग्री की और किसी वजह से वो उतना सफल नहीं हो पाया फिल्म सीरियल्स में या थिएटर में जितना चाहिए उसे, उसके पास एक डिग्री है, वो टेलीविजन पर काम कर सकता है, जॉब कर सकता है, रेडियो पर जॉब कर सकता है। तो ये अपॉर्चुनिटी बहुत सारी है जो आप खुल गई। जी बिल्कुल। मैं यहाँ रिक्वेस्ट करूंगी प्रसाद को कि एक क्लिपिंग दिखाए जो 13 मिनट ये थिएटर की, उसके बाद आपसे जानूंगी के बारे में। एकलव्य और द्रोण। जी जी, ये आपका यात्री थिएटर का है ना? हमारे गुरु के लोग हैं और हम शॉर्ट प्लेज अक्सर करते रहते हैं। ये हरिशंकर प्रसाद की कहानी है, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है और इसको बहुत सारी बार हमने खेला है और ये हमारे सारे कलाकार हैं जो इसमें काम। जी जी, लेट्स सी। इट हैज अ लॉट ऑफ मीनिंग फॉर द चिल्ड्रन हु आर वाचिंग इट। या थैंक यू फॉर योर लवली मैसेजेस चिल्ड्रन। आई एम रीडिंग ऑल ऑफ देम। ड्रोन से स्वागत करते हैं हरिशंकर परसाई जी की दूसरी रचना एकलव्य और द्रोण। कृपया जोरदार तालियों से कलाकारों का स्वागत करें। बात बहुत पुरानी नहीं है बल्कि अभी कुछ दिन पहले की है। एक विश्वविद्यालय में राजनीति विभाग के प्रतिष्ठित अध्यापक थे जिनका नाम अम्मा मैं काम के लिए आई हूँ। हाँ, तुम्हें जो भी ठीक लगे बना लो। हाँ, टिंडिया करेले बना लो तुम। हाँ, मैं फोन रखती हूँ। हाँ, हेलो, क्या कर रही हो?
ऑडियंस बैठी है। आई एम सो सॉरी, क्षमा चाहती हूँ। नाटक के दौरान फोन की घंटी बजती है तो कितनी बाधा होती है ये तो आप समझ ही गए होंगे, तो कृपया आपने अपने मोबाइल फोन स्विच ऑफ कर लें ताकि नाटक के दौरान कोई विघ्न ना पड़े। थैंक यू। हाँ, तो मैं कहाँ थी? एक विश्वविद्यालय में। हाँ, एक विश्वविद्यालय में राजनीति विभाग के प्रतिष्ठित अध्यापक थे जिनका नाम द्रोणाचार्य था। पदक्रम के अनुसार वे रीडर कहलाते थे। अब रीडर उस व्यक्ति को कहते हैं जिसे कक्षा में पढ़ाना तो नहीं आता लेकिन पाठ्य पुस्तक या कुंजी कक्षा में पढ़ाकर अपना काम चला लेता है। गुरु द्रोणाचार्य के दो शिष्य थे, एक का नाम अर्जुन दास था और दूसरे का नाम एकलव्य दास। मैं पुनः दोहराती हूँ, अर्जुन दास और एकलव्य दास। अर्जुन एक धनी बाप का बेटा जिसका समाज में प्रभाव था और वर्तमान राजनीति में दबदबा था। आचार्य रोज अर्जुन के घर से पढ़ाने जाते और अर्जुन भी कभी कभार अपनी ब्रांड न्यू मर्सिडीज में आचार्य के घर पढ़ने चला जाता था। इन दोनों का साथ इतना घना था कि अगर कोई आंखें बंद करके आचार्य प्रभु की कल्पना करता तो आचार्य का शरीर कल्पना में आते आते उसमें एक दुम निकल आता और दुम की छोर पर अर्जुन दास का चेहरा बन जाता। एकलव्य दास गरीब आदमी का बेटा था इसलिए उसे आचार्य का साक्षात्कार बहुत कम प्राप्त होता था, लेकिन गुरु के प्रति उसकी सच्ची भक्ति थी। उसने अपने कमरे में द्रोणाचार्य का चित्र टांग रखा था, अपने मोबाइल की स्क्रीन पर उनका फोटो लगा रखा था और दिन रात अध्ययन में लगा रहता। दोनों शिष्य एमए की परीक्षा की तैयारी कर रहे थे। अब एमए एक ऐसी परीक्षा है जिसे पढ़ने के बाद कई वर्षों तक बेकार बैठना पड़ता। आई नो। उधर अर्जुन जानता था कि विद्या पढ़ने से नहीं आती बल्कि गुरु कृपा से प्राप्त होती है, इसलिए वो दिन रात गुरु की सेवा में लगा रहता। वो गुरु को प्रसन्न करने का कोई मौका नहीं छोड़ता था। वो आचार्य के बच्चों को शहर का सबसे महंगा घर एंटीलिया दिखाने ले जाता। उसने बच्चों के लिए शॉपर स्टॉप से कपड़े शॉपिंग की और साथ ही साथ बच्चों को एक्सबॉक्स गेम्स भी खरीद कर दी। एक दिन गुरु द्रोणाचार्य और अर्जुन में कुछ ऐसा संवाद हुआ। हेलो मेरे प्रिय शिष्य, सब तुम्हारे कहे अनुसार ही तो हो रहा है कर्ण। अरे तुम इतने होनहार हो कि तुम्हारे आगे 10 अर्जुन पानी पड़े। गुरुदेव, अर्जुन आ गया है, अब मैं तुमसे व्हाट्सएप पे ही बात करूंगा। गुरु गोविंद दो खड़े काके लागु पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। गुरुदेव, बस उठो, तुम्हारी जगह मेरे चरणों में नहीं मेरे हृदय में है। ये तो आपकी मान्यता है गुरुदेव। गुरुदेव आप यदि आप अन्यथा ना ले तो आपसे एक सवाल पूछूं। पूछ, तुझे पूरा अधिकार है, पूछो, पूछना है पूछ। गुरुदेव, आपके घर राशन पानी कपड़ा सब्जी दूध दही रोज कौन पहुंचाता है? आप तू ही पहुंचाता है, बस तू ही। आचार्य वर को मिशन मंगल दिखाने कौन ले गया था? तू ही ले गया था। गणपति पर आपके बच्चे को नए नए कपड़े और मिठाइयां कौन खरीद के देता है? तू ही देता है, बस तू ही। क्या कोई ऐसा शिष्य है जिसने आपके मुख पर आपकी तारीफ मुझसे अधिक करके आपके मन को खुश किया हो? नहीं, कोई नहीं। क्या कोई ऐसा अध्यापक बचा है जिसकी निंदा ना करके मैंने आपके हृदय को ठेस पहुंचाया हो? कोई नहीं बचा। क्या ये सत्य नहीं कि आपके रीडर बनने में मेरे पिताजी का बहुत बड़ा हाथ है? तेरे पिताजी का ही हाथ है बस। और आगे विभागाध्यक्ष बनने के लिए आप किसकी सहायता लेंगे? बस तेरे पिताश्री की ही सहायता लेंगे, और कोई है ही नहीं। अरे जब आप मरण शैया पर थे तो कौन दिन रात आपकी सेवा करता था? अस्पताल के महंगे बिल किसने भरे? तू नहीं, बस और समझना ना कर मुझे। एक आखिरी प्रश्न, आपका सबसे प्रिय शिष्य कौन है? तू ही है, बस तू ही। या आपके हाथ में लेटेस्ट आईफोन है, ये आपको किसने गिफ्ट किया? तूने ही दिया है, और शर्मिंदा न कर, तू ही मेरा सबसे महान शिष्य है। तेरे जैसा शिष्य न विश्व में हुआ है न कभी होगा, ऐसी भविष्यवाणी करता हूं मैं। तो मुझे वचन दीजिए गुरुदेव कि मैं ही फर्स्ट क्लास पास हूं और छात्रवृत्ति लेकर विदेश जाऊं पढ़ने के लिए। गुरुदेव मुझे वचन दीजिए। वचन तो मैं दे सकता हूँ, लेकिन वो क्या है कि एकलव्य इसमें बाधक है, वो तुमसे ज्यादा कुशल होती और परिश्रमी है। मैं कुछ नहीं जानता गुरुदेव, मैं तो बस इतना जानता हूँ यदि मैं प्रथम नहीं आया तो गुरु महिमा भंग हो जाएगी, आगे कोई भी शिष्य गुरु की सेवा नहीं करेगा और यह अधम परंपरा आरंभ करने का कलंक आप पर लगेगा, सिर्फ आप पर। आचार्य फिर सोच में पड़े।
दृढ़ता में। गुरुदेव दृढ़ता लगता था वो किसी ठोस निर्णय पर पहुंच गए। शिष्य तो बिल्कुल चिंतित मत हो, मैं तुझे वचन देता हूं तेरी मनोकामना पूर्ण होगी। बस पर क्या गुरुदेव? सोच रहा हूँ, संकोच में हूँ, तुझसे कहूँ कि न कहूँ? संकोच मत कीजिए गुरुदेव, आप तो सिर्फ आदेश कीजिए। आदेश फिर भी संकोच तो है। अरे आप आदेश कीजिए ना गुरुदेव, आप आदेश कीजिए। धैर्य रख, ये कुछ वस्तुएं हैं तेरी गुरु माँ ने कही है, अगर तू ला सके तो। स्मार्ट टीवी 65 इंच अगर ला सके तो। डबल डोर फ्रिज अगर ला सके तो। मैकबुक प्रो अगर हो सके तो। करना पड़ेगा, लाता हूँ गुरुदेव। ये कुछ राशन पानी जो तू लाया है ये गुरु माँ के पास पहुंचा देना, राशन खत्म हो गया था घर पे इसीलिए तुझे भेज दिया गुरुदेव। a plus b whole square equals to a square plus b square plus 2ab a minus b whole square equals to a square plus b square minus 2ab। देख लो ये तो गुरुदेव की आवाज है। नहीं गुरुदेव यहाँ पे ए प्लस बी हो। देख लो गुरुदेव, तूने अपने फोन पर मेरा चित्र क्यों लगा रखा है? क्योंकि आप ही मेरे गुरुदेव हैं। और तू मेरी कुंजी सिरहाने रखकर क्यों सोता है रोज? इसलिए कि दिन में प्राप्त किया हो बिखरा ज्ञान रात में परीक्षा के प्रश्न उत्तरों में सिमट कर रह जाए। गुरुवर अगर तू मेरा शिष्य है और तू शिष्य होने का दावा करता है, मैं तेरा गुरु हूँ, तो मेरी गुरु दक्षिणा दे। मैं क्या दे सकता हूँ गुरुवर? ना मेरी किराने की दुकान है ना होजरी की। मेरे पिता से भी ईमान बेइज्जती नहीं बना, इसलिए मैं निर्धन हूँ। मैं वो चीज मांगता हूँ तेरे पास है। मेरे पास ऐसी कोई वस्तु नहीं है गुरुवर जो मैं आपको दे सकूं। मुझे तेरे दाहिने हाथ का अंगूठा चाहिए। ये ले सुपारी काटने का सलोटा और काट दे अंगूठा। अंगूठा तो मैं आपको सर्च काट कर दे दूं, लेकिन यह आपकी किस काम आएगा? वो सब मुझे नहीं पता। मुझे एक महान परंपरा का निर्वाह करना है। मैंने अर्जुन को वचन दिया है कि वो प्रथम आएगा, लेकिन जब तक तू निफरे में सामर्थ है वो प्रथम नहीं आ सकता। अर्जुन प्रथम आ सके इसीलिए मुझे तेरे दाहिने हाथ का अंगूठा चाहिए। देख सरोता काट दे अंगूठा। गुरुवर दाहिना अंगूठा कटने से भी आपका ये उद्देश्य पूरा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैं बाएं हाथ से उसी कुशलता से लिख सकता हूँ। जब मैंने होश संभाला और मैंने अपने नाम पर ध्यान दिया तभी मैं समझ गया कभी ना कभी कोई ना कोई गुरु मेरा दाहिना अंगूठा मांगेगा। तभी से मैंने अपने दोनों हाथों से लिखने का अभ्यास प्रारंभ कर दिया। हाँ दोनों अंगूठा कटने से आपका उद्देश्य पूरा हो सकता है, पर शीशे के दोनों अंगूठा कटवाने की परंपरा नहीं है गुरुवर। मतलब पापी नीच, तूने तो गुरु द्रोह किया है, इतिहास तुझे कभी माफ नहीं करेगा। गुरुवर परीक्षा पास करें, मुझे पढ़ने दीजिए। मैं तुझे श्राप देता हूं कि तू गुरुवर पढ़ने दीजिए। उसके दोनों अंगूठे कट जाएंगे, उसका सारा परिश्रम सारा दिन धरा का धरा रह जाएगा। सोच कर आप महान है गुरुवर, आप महान है गुरुवर। चले सीसीडी चलते हैं, आपको कैपेचिनो पिलाता हूं। बहुत सुना है कैपेचिनो। हाँ कभी पी नहीं होगा आपने। कैपेचिनो चीनो कैपेचिनो। अर्जुन दास निश्चिंत हो गया, उसे अपनी गुरु की क्षमता पर पूरा विश्वास था। वे विभाग में इतने प्रभावशाली थे कि उनकी मर्जी के खिलाफ पत्ता तक नहीं हिलता था। पेपर हो एक लब्बे के मन में शंका थी, पर अर्जुन पूरी तरह से संतुष्ट था, उसे गुरु कृपा जो प्राप्त थी। लेकिन ये क्या, जब अंतिम पेपर देकर अर्जुन लौटा तो आचार्य मुंडटकर आ रहे थे। विश्वास नहीं करेगा, आने वाले गुरु की पीढ़ियां मुझे धिक्कारेंगी। पर हुआ क्या है गुरुवर? अरे क्या बताऊं क्या हुआ है, तुम्हारा पेपर जांचने के लिए ना मुझे मिला
ने देवदत्त शर्मा को, पूर्व कुलपति ने किसी अज्ञात व्यक्ति को पेपर जांचने को दे दिए। ये कैसे हो सकता है गुरुवर? अरे पेपर जांचने के लिए किसके पास जाना था? ये तो आपने ही तय किया था। आपने तय किया था, मुझे ही तय करना था, लेकिन उस एक लंबे साले ने हमारी रिपोर्ट कर दी। आचार्य वर, प्राचीन काल में भी एक एकलव्य हो गया है ना? हाँ, लेकिन वो पुण्य पुण्ययुग था, ये पाप युग है। उस एकलव्य ने हंसते हंसते अपने गुरु का अंगूठा काट के दे दिया था। उस एकलव्य ने तो अंगूठों को ही गुरु को ही अंगूठा दिखा दिया था। गुरुवर, मैं परीक्षा में प्रथम आया। गुरुवर, मैथ्स में 80%, अंग्रेजी में 90% और हिंदी में 95%। गुरुवर, नीच पापी, तूने गुरु दो किया है, इतिहास तुझे कभी माफ नहीं करेगा। इतिहास में 95 है। छोड़िए वो लेटेस्ट वाला आईफोन निकालिए, आप आईफोन दीजिए। अरे ऐसा मत कर, मेरे सारे नंबर इसमें हैं। अरे अर्जुन, गुरुवर आपका सरोता भाई रख ले सरोता। अर्जुन, समय बदल गया है, आज ना द्रोण जैसे गुरु रहे, नहीं एकलव्य दास जैसे शिष्य, लेकिन रिश्वत देकर अपना उल्लू सीधा करवाने वाले अर्जुन दास जैसे लाखों घूम रहे हैं। हमें ऐसे लोगों से बचना और राष्ट्रहित के बारे में सोचना। जय हिंद, जय भारत। Very, very wonderful. I loved the entire narration and it was very engrossing and very, you know, the best part is ki jo ye message dena chahte hain hum, jo puratan ki message hai, wo ab kitni badal gayi hai. Aur bachche bhi yahi message likh rahe hain ki bahut acha laga unhe. Aapse agar puchu aapki kahani ke bare mein, aapne kab theater ko enter kiya, kyun kiya, kya wo paristhiti thi ki aap majboor ho gaye ki mujhe yahi karna hai? Aur ek tarah ki main dekhti hu aapki usme हमेशा एक मैसेज होती है जो जजमेंट आप ऑडियंस पे छोड़ देते हैं, पर वो मैसेज बहुत जरूरी है आज में, स्पेशली नफरत वाली मैसेज जो है कि बच्चे खुद ध्यान दे पाए वो क्या देख रहे हैं, क्योंकि उनकी नन्ही मुन्नी भोली भाली आंखें होती हैं जिन्हें उन्हें समझ नहीं आता, यू नो, दे आर वेरी इम्प्रेशनेबल। थिएटर मेरी मजबूरी नहीं थी कभी भी। मैं फिल्मालय एकेडमी से जब कोर्स कर रहा था तभी हमारे जो प्रोफेसर थे वो कभी कभार नाटक करते थे, तो मैं भी उनके साथ नाटक में रोल करता था। वहां से बाहर निकलने के बाद मैंने बहुत कोशिश की कि कुछ ग्रुप्स जो एस्टेब्लिश ग्रुप है ज्वाइन कर लें, पर शायद मौका नहीं मिल पाया। तो कुछ दोस्तों ने हमको ये सलाह दी कि हम अपना ही कुछ शुरू करें, और उस वक्त मेरे साथ द्रोणाचार्य किया महाभारत में, सुरेंद्र पाल सिंह थे, और भी दो चार लोग थे जो थे। इन सब की मदद से मैंने यात्री की शुरुआत। एक सेकंड, मैं आपको रोकूंगी यहाँ। आपने महाभारत में हिस्सा लिया, क्या कैरेक्टर बने आप, वहाँ बच्चे जानना चाहेंगे। अधीरथ में अधीरथ का रोल किया था, जो कि कर्ण के फादर थे, जिसके घर कर्ण बह के आया। हाँ, हाँ। कुछ मैंने कुछ 10-12 एपिसोड किए थे, और तो मैं था कि वहाँ से निकलने के बाद सलाह, उसी दौरान पृथ्वी थिएटर की शुरुआत हुई थी, और पृथ्वी थिएटर जाने के बाद हमें ये रहेगा कि जगह डेफिनेटली ये बहुत बड़ा नाम हो जाए। तो जो मैं फिल्मों में संघर्ष कर रहा था, टेलीविजन पे भी संघर्ष थोड़ा बहुत चल रहा था, धीरे धीरे वहां से फोकस हटते हटते थिएटर पर पड़ गया। और एक दिन ऐसा मुझे महसूस हुआ कि थिएटर पे ही बैठे बैठे कि अब मुझे यहां से कहीं नहीं जाना है, अब जो कुछ भविष्य में होना है यहीं से होना है। और मैंने पूरी ताकत अपनी थिएटर कंपनी को स्थापित करने में, उसके एस्टेब्लिशमेंट में लगा दी। हालांकि बहुत हुआ, बहुत मतलब 10 साल मुझे अपने संस्था को स्थापित करने में लगे, दिन रात काम करते हुए, क्योंकि हमारा कोई मेंटोर नहीं था, हमारे पास कोई फाइनेंस नहीं था, हमारे पास कुछ नहीं था। थिएटर जरूर सपोर्ट में रहा शुरू से, और पृथ्वी थिएटर पर जो लोग काम कर रहे थे उनमें थे जो वहां के मैनेजर थे धर्म सिंह मर्चेंट, उनका हमारी ग्रोथ में, यात्री के पूरे इस यात्रा में बहुत बड़ा हाथ रहा है। वो अगर ना होते वहां पर, उनकी गाइडेंस नहीं, वो एक अच्छे लाइट डिजाइनर, म्यूजिक कंपाइलेशन में भी उनका बहुत बड़ा हाथ था, उनसे इतना कुछ सीखा है कि अगर वो ना होते तो शायद ना, तो मैं अब तो वो नहीं गए, लेकिन उनके पूरे परिवार
परिवार के साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ, और सबसे ज्यादा जो कह लीजिए कि हमको गाइडलाइन दी उन्होंने थिएटर को लेके, थिएटर में उनका बहुत एक्सपीरियंस था और थिएटर में भी उन्होंने बहुत ज्यादा हमारे साथ जैसे कह लीजिए सपोर्ट किया, जिसके कारण हम यहाँ। तो किसी न किसी का सपोर्ट होना बहुत जरूरी है, और ये जितने भी सपोर्ट हैं, मतलब किसी भी विभाग में बहुत सारे अधिकारी हैं, बहुत सारे लोग हैं, बड़े बड़े लोग जो हमसे जुड़े हुए हैं, उन सब के कारण सिर्फ नाटक, जिन लोगों ने भी मेरा नाटक देखा वो मेरे दोस्त हो गए, लगातार नाटक देखते रहे, इसी तरह ये सिलसिला जारी रहा। तो नाटक की ताकत जो है ना बहुत बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। जो लोग इसका पोटेंशियल समझ जाते हैं वो मेरे ख्याल से उनको कहीं और सेटिस्फेक्शन नहीं मिल सकता। इसीलिए आपने अक्सर सुना शायद उनको वापस लाने ना हो, लेकिन आदमी यहाँ कितना भी काम करके जाए वो भी उसे ये लगता है कहीं ना कहीं कुछ छूट गया है, फिर आप कम होने की फीलिंग नहीं। इसलिए हमारी संस्था ने पूरे हिंदुस्तान में और दुनिया में। जी बोले बिल्कुल। ओम जी, अब थिएटर इंडस्ट्री की अगर बात की जाए तो वहाँ क्या चुनौतियाँ हैं, क्या चैलेंजेस है फिलहाल की मॉडर्न इंडिया में, और कहां कहां आपको लग रहा है कि थिएटर प्रोग्रेस कर रहा है? क्या ऐसा है कि फिल्म ज्यादा पसंद करती है ऑडियंसेस, समय कम होता है, थिएटर की चाह कम हो गई है? ऐसा नहीं है, कम नहीं हो गई है, लेकिन क्या हो गया कि ऑप्शंस बहुत मिल गए हैं लोग दर्शकों को, और थिएटर को देखिए थिएटर बड़ी बड़ा चली समझता है कि थिएटर जो है ना शुरू से मुख्य काम नहीं समझा, तक ये मुख्य काम नहीं होगा और देश भर में इसको मुख्य काम नहीं समझेंगे लोग, तब तक थिएटर में संघर्ष होता रहेगा। दूसरी चीज, हमारे यहाँ नाटक को बंबई को छोड़ के दूसरे शहरों में हमारे यहाँ नाटकों टिकट के देखने पर नहीं, जो बहुत गलत है। ढाई ढाई नाटक के बाद आप एक नाटक पेश करते हैं और उसको मुफ्त में दिखा देते हैं, तो ये मुख्य काम तब हो पाएगा जब हर आदमी अपनी जिस कलाकार है, जितने सारे लोग हैं, ये सारे लोग कलेक्टिवली डिसाइड करें कि नाटक मुझे फ्री में नहीं दिखाना है, और जब नाटक फ्री में देखना लोग बंद कर देंगे तो ये मुख्य काम हो जाएगा डेफिनेटली आने वाले भविष्य में। जब ये मुख्य काम हो जाएगा तो थिएटर को आप प्रोफेशन की तरह ले सकते, बिकॉज फिर जब अर्निंग होगी किसी भी थिएटर कम को, वो थिएटर कलाकारों को भी कुछ ना कुछ देना शुरू। अभी बहुत चंद थिएटर ग्रुप्स हैं जो इस तरह की चीजों को जैसे कह लीजिए कि निभाते हैं कि अपने कलाकारों संभाल के रखते हैं, उनको जो भी पॉसिबिलिटीज हैं उनपे करते हैं। जैसे हमारी संस्था शुरू से ही इसके खिलाफ है और हम अपने कलाकारों को चाहे कम पैसे दें लेकिन बगैर पैसे के काम नहीं करो। जी बिल्कुल। कुछ बच्चे आपसे सवाल करना चाहते हैं, कुछ बच्चे आपसे सवाल करना चाहते हैं, मैं चाहूंगी बच्चा खुद स्क्रीन पे आके पूछे। यस सर, साई ऋषिकेश आपका ऑडियो क्लियर नहीं है बेटा। सर हाउ टू एक्ट इन द इंग्लिश मूवीज, ही वांट्स टू नो हाउ टू एक्ट इन इंग्लिश मूवीज, यू आर टॉकिंग ऑफ हॉलीवुड, इज दैट राइट? इट्स अ वेरी लॉन्ग लॉन्ग वे, बिकॉज़ हॉलीवुड में एक्ट करने के लिए तो आपको वहाँ की तरह इंग्लिश बोलनी आनी, दूसरी चीज वहाँ पर बहुत सारी एजेंसीज है जो काम कर रहे हैं, बड़े हो जाएंगे एजेंसीज है जो काम करना पड़ता है, आप अपने पसंद आता है काम पसंद लेंगे उसके बाद वो आपके लिए काम। बिल्कुल, आई मीन देयर आर अ लॉट ऑफ स्किल सेट नीडेड, वन ऑफ देम वुड बी स्पीकिंग फ्लुएंटली इन इंग्लिश, द अदर स्किल सेट्स यू हैव टू गेट ट्रेन्ड वाया थिएटर फर्स्ट देन टू जॉइन मूवीज, सो यू हैव टू एनरोल योरसेल्फ इन एनएसडी। जो हॉलीवुड का थिएटर है एआईएमएस है वहाँ, उसकी ट्रेनिंग बहुत ही ज्यादा विग्रस है और वहाँ रेगुलरली इसको एक प्रोफेशन समझा जाता है। वहाँ पर ऐसा नहीं है कि आप कोई भी डिग्री किए बगैर एक्ट कर रहे हैं तो चल जाएगा। सो वहाँ हर एक माइनूट, जैसे कि वहाँ पर एक्टिंग की भी बहुत कैटेगरीज हैं जहाँ आप डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ एक्टिंग सीख सकते हैं, फॉर्म्स जिस तरह डांस की फॉर्म्स होती हैं वैसे वैसे एक्टिंग की फॉर्म्स हैं वहाँ जिनमें स्पेशलाइज करते हैं लोग, है रियलिस्टिक कॉमेडी है और बहुत ही रियलिस्टिक है, तो सब इन सब पर डिग्रियां हैं इन सब। बिल्कुल। आर्या सिंह, आप अपना सवाल पूछे। मेरा अगला सवाल जी ये है कि आपने फिल्मों में भी काम किया है, रिसेंटली यू हैव डन इट इन हल्ला बोल, राजकुमार संतोषी, बहुत बड़ा नाम है फिल्म जगत में, तो आपने क्या डिफरेंस देखा और क्या महसूस किया, अंतर क्या है थिएटर और फिल्म्स में,
क्या अपना वजूद और अपनी बात थिएटर में कहना ज्यादा आसान है बनिस्बत फिल्म के? आपको तो दोनों फील्ड्स का आइडिया है, तो जरा समझाएं हल्ला बोल में किया क्या पहले तो। उसमें अजय कोई स्टार देखते थे हम एक नाटक के शुरू करें, उसके बाद मीटिंग हुई और मीटिंग होते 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 ये निश्चित हुआ कि हम इसके फिल्म के थीम पर एक छोटा सा स्ट्रीट प्ले बनाएंगे। मैंने लिखा उसको, डायरेक्ट किया, एक्ट किया, मेरी टीम के बहुत सारे लोग थे उसमें, दिल्ली, अहमदाबाद, बॉम्बे, नौ, ये सारी जगह हमने प्रमोशन किया। तो और इम्पैक्ट बहुत जबरदस्त था क्योंकि दिल्ली और लखनऊ के शो में विद्या बालन हमारे साथ उसमें काम कर रही थी, छोटा सा रोल कर रही थी। अहमदाबाद में जो उसमें विलन थे दर्शन जरीवाला, वो रोल कर रहे थे। बम्बई में सुखविंदर सिंह ने जो टाइटल सॉन्ग गाया था उन्होंने लाइव गाया। तो इम्पैक्ट वॉज ह्यूज, कवरेज वॉज ह्यूज, क्योंकि पहली बार फिल्म इंडस्ट्री की हिस्ट्री में किसी भी फिल्म का प्रमोशन एक नाटक के द्वारा, बहुत इम्पैक्टफुल था। और मुझे लगा था कि बहुत सारे लोग आगे बढ़ेंगे, कहेंगे कि थिएटर के थ्रू फिल्मों का प्रमोशन किया जाए, लेकिन बाद में कुछ ऐसा हुआ नहीं। यहाँ पे मैं आपकी अगली एक प्रस्तुति, एक था गधा, बच्चों के बीच थोड़ी सी दिखाना चाहती हूँ। ये मैं आपको 5-7 मिनट दिखाऊंगी, उसके बाद बच्चों से ये उम्मीद करेंगे कि आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाए स्कूल्स के और वो पूरा पूरा संवाद देखें और कुछ सीखे। और बच्चे, यू कैन डू दिस इन योर स्कूल एज अ नुक्कड़ नाटक, एक लव्या एंड द्रोन एंड मेनी अदर प्रेजेंटेशन, यू मस्ट विजिट आवर यूट्यूब चैनल। जी बताए ये क्यों किया आपने, एक था गधा नाम क्यों रखा? एक था गधा, ये शरद जोशी एक बहुत फेमस राइटर हुए हैं, उनका लिखा हुआ नाटक है एक था गधा। इसका पूरा नाम है एक था गधा उर्फ अलादाद खान। ये एक सटायर है डिक्टेटर की लाइफ की, बाय हुक एंड क्रूक उसको अपनी गद्दी बचाना है, पॉलिटिकल सटायर है। और खास बात इसके साथ क्या जुड़ी हुई है, ये यात्री की यात्रा पहला नाटक है जो पृथ्वी पर खेला गया। तो वी हैव ए वेरी इमोशनल अटैचमेंट विद दिस। और लॉकडाउन के दौरान हम लोग क्या कर रहे थे कि हम लोग बहुत सारे नाटकों के छोटे छोटे हिस्से उनको लाइव पढ़ रहे, तो ये एक था गधा उसी का एक उदाहरण। कोई बच्चा कुछ कह रहा, कैन आई मेक एन इंटरप्शन? यस प्लीज टेल अस। यस मैम, आई वुड लाइक टू टेल द ऑडियंस दैट दिस फेमस फिल्म हल्ला बोल वाज इनिशियली रिटन बाय नो अदर देन आवर निधि मैम। शी इज द वन हु फर्स्ट रोट एंड डायरेक्टेड इट एज अ स्ट्रीट लिटिल, इट वाज टेकन अप बाय राजकुमार संतोषी एंड मेड इनटू दैट मास्टरपीस। सो क्रेडिट्स टू यू मैम, वंडरफुल। नो नो नो, इट वाज रिटन बाय ओम कटारे जी, नॉट बाय मी। सो रिटन एंड डायरेक्टेड बाय यू आई सो। नहीं नहीं, लेट्स सी दैट, I had nothing to do with it. Okay, he is again, okay, kind of, yeah. Let's see that because we're running short of time, children. And next we're having the famous flutist Chetan Joshi here with us. So hum thoda ye dekhte hain presentation. Namaskar dosto, Natya Pathan Shankhla mein Yatri punah aapka swagat karta hai, abhivadan karta hai. Hame is baat ki khushi hai ki aap sabne hamare is prayas ko saraha, pasand kiya. Ab tak jin mahaan lekhakon, natakkaron, sahityakaron ki rachnaon ko hum aapke samne pesh karne kar chuke hain, unke naam hain Shri जयवंत दलवी, श्री सुरेश खरे जी, श्याम मनोहर जोशी और डॉक्टर शंकर शेष। आज जिस नाटक का पाठन हम आपके सामने करने वाले हैं, वो नाटक यात्री के लिए हमेशा ही बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है और हमेशा रहेगा। 16 जनवरी 1979 पृथ्वी थिएटर, 9 बजे का शो। नाटक था शरद जोशी लिखित एक था गधा और अलादाद। इस नाटक से यात्री ने अपनी यात्रा शुरू की थी। इसके बाद इस नाटक के हमने 100 से भी ज्यादा प्रयोग किए। इस महान नाटक को देश की अनेक संस्थाओं ने खेला और वाहवाही लूटी। ये हमारा सौभाग्य है कि हमें इस नाटक के अनेकों शो करने का मौका मिला। ये नाटक सिर्फ नाटक नहीं है बल्कि अपने आप में एक पूरा ग्रंथ है। इतना अच्छा व्यंग नाटक आज तक न कभी लिखा है न शायद आगे लिखा जाएगा, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि इसका एक एक शब्द, एक एक वाक्य अपने आप में बहुत कुछ सिखाता है। शरद जोशी जी को हमारा कोटि कोटि प्रणाम। तो आइए बगैर देरी किए पेश करते हैं उनके कुछ दृश्य। इस नाटक में, इस पाठ श्रृंखला में हम उनके 2 दृश्य देखेंगे। पहला दृश्य है कोतवाल और रामकली के बीच। तो देखते हैं पहला दृश्य। देखो चले कोतवाल सावर के, देखो चले कोतवाल, देखो चले कोतवाल सावर के, देखो चले कोतवाल। खुली कटारी मूछ करारी, खुली कटारी मूछ करारी, सीना जैसे धार सवर के, देखो चले कोतवाल सवर। अब बस भी करो रामकली, बहुत देर हो गई है। तो हमारी सोचो तुम नजर के सामने से भी हटे। नौकरी है रामकली, नौकरी। राम दादू ऐसी नौकरी पर हमारी जवानी का तुम्हारा इंतजार करते बीत जाएगी। अरे हम पिछले 6 घंटों से तुम्हारे साथ हैं। झूठ क्यों बोलते हो, पल भर भी तो नहीं बीता अभी। जरा समझो रामकली, समझो। पहले मत हर ली,
फिर मन हर लिया, अब रह क्या गया समझने को। बस तो हमें जाने दो। नहीं, पुलिस में होकर बेवफाई गवर्नमेंट क्या कहेगी। अरे वहाँ सारा शहर हमारा इंतजार कर रहा है। बात कितने इंतजार की तो आज तुम हमें मिले। वे सब हमारी गालियाँ सुनने को बेचैन। और हम तुम्हारे मीठे बोल। वो हम बोल चुके। एक बार फिर से बोलो। रामकली। हाँ प्यारे को। दुनिया में सिर्फ दो ही चीजें प्यारी हैं। जानती हूँ। एक तुम्हारी काली कजरारी आंखें, दूसरा शहर पुलिस का थाना। रिटायरमेंट के बाद हम सिर्फ। हमें गवर्नमेंट की यही बात तो नापसंद है। मर्द को रिटायर करना है तो जवानी में करे। सच कह रही हो। हाँ, बुढ़ापे में रिटायर करे तब न काम के है न कर्म के। मगर रामकली, नवाब की गवर्नमेंट ने गर्दन पर छुरी घुमा दी तो बुढ़ापे से भी जाएंगे। अब चुप ही रहो, छुरी चले तुम्हारे दुश्मनों पर। तुम तो जानती हो नवाब के दरबार में जाते हमारी नानी मरती है। तुम बिता भर बड़े हो गए नवाब से कद में। सो तो है। फरारा बदन, हाँ, रोबदार मूछे, तुम क्यों डरो किसी से। अरे ये नहीं, दूसरी बात है। दरबार में कवि तिसाहरी वेद ज्ञान की किताबी भैंसे चलते रहती है। इन पढ़े लिखे मुंहों को काम क्या है दूसरा। और तुम तो जानती हो हम चौथे दर्जे के आगे कभी पढ़े ही नहीं। जानते, कोई हमसे प्रश्न पूछता है तो बस बस काय के रह जाते। मुँह में कीड़े पड़े हैं ऐसे ज्ञान की बातें करने वालों के। तो अब हमें जाने दो। नहीं। अरे दरबार में बहुत दुश्मन है, शिकायत लगाते देरी नहीं करेंगे कि कोतवाल देरी से आता है। सदर थाने जाना है, फिर ससुरी शाम में आज जरूरी बैठक भी है, कहीं देरी ना लग जाए। एक बार हमें प्यार से बुलाए। रामकली। हाँ प्यारे कोतवाल। हमारा टोपी दे दो। अभी लाए। औरत के सामने बड़े बड़े ऋषि मुनि नहीं टिक सके तो हम तो मुलाजिम है नवाब के। सच सच बताओ कहाँ छुपाया था। मिर्च के डब्बे में। बड़ी नटखट हो, नित्य जई जगह नित्य नई जगह ढूंढ लेती हमारा साफा शिकार। दे दो ना नीचे, हम खुद बनाएंगे अपने हाथों से। देखो चले कुतवाल सवर के, देखो चले कुतवाल, देखो चले कुतवाल सवर के, देखो चले कुतवाल। तो आपने देखा एक था गधा उस अलादार खां का एक दृश्य, जहां रामकली शहर कोतवाल को अपनी ड्यूटी पर जाने से पहले सता रही है। आगे बढ़ते हुए हम देखेंगे दूसरा दृश्य। एक शासक को क्या उनके सलाहकार सही सलाह देते हैं या कोड़ी लफाजी करते हैं। आइए हम मिलते हैं ऐसे ही एक संघ के शासक और उनके सलाहकारों से। हुजूर। क्या हम यहाँ समय से पहले आ गए। नहीं, समय यहाँ हमसे पहले आ गया होगा। मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है, और हो सकता है मैं ठीक भी हूँ, कि समय और हम, यानी हम और समय साथ साथ ही आए। ये कैसे हो सकता है, जब हम यहाँ नहीं थे तब क्या समय नहीं था। यदि था भी तो इस बात की क्या गवाही कि था। समय रहता है, वो तो वहाँ भी रहता है जहाँ कोई नहीं रहता है। क्या चांद पर समय नहीं होता। अगर ऐसा होता है तो ये क्यों कहा जाता है। मेरा मतलब ये प्रश्न स्वाभाविक है शायद, पर ये क्यों कहा जाता है कि चांद पर पहुंचने में समय लगेगा। इसका अर्थ ये है कि समय लगा हुआ है चांद पर पहुंचने की कोशिश। अजीब गुत्थी। अच्छा सबसे पहले ये तय करें कि समय है क्या। 3 बजने वाले। मेरा मतलब समय कहते किसे है, उसका रूप रंग क्या है। गोया वो एक चलती सी चीज है या एक ठहरी सी चीज है। समय किसी के लिए नहीं ठहरता मेरे ख्याल से। जबकि समय के लिए सब ठहरते हैं। मैं कहूंगा जो ठहरे रहते हैं समय से वो चूक जाते हैं। समय तो प्रवाह है, बहता है पानी की तरह। जहाँ तक मैं मानता हूँ समय बर्फ की तरह जमा हुआ नहीं है बल्कि बहता है। आपकी घड़ी में क्या समय हुआ है। मानना पड़ेगा कि बहुत गंभीर प्रश्न किया है आपने। इससे समय की गति और स्वभाव पर नई धारणाएं बनती, परंतु एक ग्लास में पानी भर लेने से पानी का स्वभाव नहीं बदलता। समय के इस विषय पर हमें कौन बेहतर बता सकता। नवाब साहब ही हमें इस विषय में बेहतर बता सकते हैं। वे ही सुलझाएंगे हमारी गुत्थी, हमेशा वे ही सुलझाते हैं। नवाब साहब, कैसा आला दिमाग पाया है हुजूर ने। मैं सोचता हूँ, मैं अक्सर देर रात तक उनकी कई बातों पर विचार करता हूँ। कहीं बत्ती बुझाना तो भूल नहीं जाते। नहीं, प्रायः मैं बत्ती बुझाने के बाद ही सोचता हूँ। मैं अक्सर उनकी बात से सहमत होता हूँ। इसका मतलब कभी कभी असहमत रहते हैं। हाँ, तो दीज आर एका फ्रॉम एक था गधा, वी रनिंग आउट ऑफ चिल्ड्रन। और आपने अभी सुना कि समय कितना जरूरी होता है बच्चों, और इसी के साथ चलते हुए हम आपका ज्यादा समय नहीं ले सकते, बट वी रिक्वेस्ट यू टू गो ऑन आवर यूट्यूब चैनल एंड वॉच द होल कॉन्वर्सेशन ऑफ एक था गधा व्हेन वी एडिटेड। आई नो यू हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ वर्क ऑन संडेज, उमा मैम कीप्स टेलिंग मी, बट थैंक यू सो मच फॉर बीइंग देयर एवरी टाइम। एंड आई कैन अश्योर यू जेन्युइनली दैट फॉर योर स्कूल वी हैव समथिंग रियली रियली ग्रेट कमिंग अप इफ यू अटेंड लाइक दिस।
And on that note, I'd like to thank with the folded hands our guest for today, Om Kataraji. Thank you for sparing your valuable time and teaching our children how and the whereabouts of theatre. On behalf of our CEO of schools, Srinivasji, I extend a very a big thanks to all the children, especially JNV school children who join us every Sunday. We look forward to you joining us next Sunday for Chetan Joshi, the famous flutist of India, whose name has now been nominated for Padma Shri. On behalf of Srinivasji and the entire team, especially Prasad, who works unendingly to make sure this show is possible, I thank all of you. We look forward to seeing you next Sunday on that note. Many thanks for watching. Namaskar. Thank you. Thank you, Nidhi. Thank you so much for calling me. And theater ke liye jab bhi aap bulayengi, jab bhi koi baat karni ho, it is a pleasure to talk about theater and it is a pleasure to meet you. Thank you so much, everyone. Everyone who made this show successful. Thank you so much. Aap hume link bhej dijiyega. Ji, ji. Thank you. Thank you. So I can share with my friends. I'll do that. Thank you so much.